اللهم إن عفوك عن ذنبي وتجاوزك عن خطيئتي وصفحك عن ظلمي وسترك على قبيح عملي وحلمك عن كثير جرمي عندما كان من خطئي وعمدي يطمعني في أن أسألك ما لا أستوجبه منك الذي رزقتني من رحمتك واريتني من قدرتك وعرفتني من إجابتك فصرت أدعوك آمنا وأسألك مستأنسا لا خائفا ولا وجلا مدلا عليك فيما قصدت فيه إليك فإن أبطأ عني عتبت بجهلي عليك ولعل الذي أبطأ عني هو خير لي لعلمك بعاقبة الأمور فلم أر مولا كريما أصبر على عبد لئيم منك علي يا رب إنك تدعوني فأولي عنك وتتحبب إلي فأتبغض إليك وأتودد إلي فلا أقبل منك كأن لي التطول عليك فلم يمنعك ذلك من الرحمة لي والإحسان إلي والتفضل علي بجودك وكرمك فارحم عبدك الجاهل وجد عليه بفضل إحسانك إنك جواد كريم الحمد لله مالك الملك مجري الفلك مسخر الرياح فالق الإصباح ديان الدين رب العالمين الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طولياناته في غضبه وهو قادر على ما يريد الحمد لله خالق الخلق باسط الرزق فالق الإصباح ذي الجلال والإكرام والفضل والإنعام الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى الحمد لله الذي ليس له منازع يعادله ولا شبيه يشاكله ولا ظهير يعاضده قهر بعزته الأعزاء وتواضع لعظمته العظماء فبلغ بقدرته ما يشاء الحمد لله الذي يجيبني حين أناديه ويستر علي كل عورة وأنا أعصيه ويعظم النعمة علي فلا أجازيه فكم من موهبة هنيئة قد أعطاني وعظيمة مخوفة قد كفاني وبهجة مونقة قد أراني فأثني عليه حامدا وأذكره مسبحا الحمد لله الذي لا يهتك حجابه ولا يخلق بابه ولا يرد سائله ولا يخيب آمله الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين ويرفع المستضعفين ويضع المستكبرين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين والحمد لله قاصم الجبارين مبير الظالمين مدرك الهاربين نكال الظالمين صريخ المستصرخين موضع حاجات الطالبين معتمد المؤمنين الحمد لله الذي من خشيته ترعد السماء وسكانها وترجف الأرض وعمارها وتموج البحار ومن يسبح في غمراتها الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي يخلق ولم يخلق ويرزق ولا يرزق ويطعم ولا يطعم ويميت الأحياء ويحيي الموتى وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وأمينك وصفيك وحبيبك وخيرتك من خلقك وحافظ سرك وبلغ رسالاتك أفضل وأحسن وأجمل وأزكى وأنمى وأطيب وأطهر وأسنى وأكثر ما صليت وباركت وترحمت وتحننت وسلمت على أحد من عبادك وأنبيائك ورسلك وصفوتك وأهل الكرامة عليك من خلقك اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على أمير المؤمنين ووصي رسول رب العالمين عبدك ووصيك عبدك
عبدك ووليك وأخي رسولك وحجتك على خلقك وآيتك الكبرى والنبأ العظيم. اللهم صل على محمد وعلى محمد، وصل على الصديقة الطاهرة فاطمة سيدة نساء العالمين، وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة، وصل على أئمة المسلمين علي بن الحسين ومحمد بن علي وجعفر بن محمد وموسى بن جعفر وعلي بن موسى ومحمد بن علي وعلي بن محمد والحسن بن علي والخلف الهادي المهدي، حججك على عبادك ومنايك في بلادك صلوات كثيرة دائمة. اللهم صل على ولي أمرك القائم المؤمل والعدل المنتظر، وحفه بملائكتك المقربين، وأيده بروح القدس يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم اجعله الداعي إلى كتابك والقائم بدينك، استخلفه في الأرض كما استخلفت الذين من قبله، مكن له دينه الذي ارتضيته له، وابدله من بعد خوفه أمنا، يعبدك لا يشرك بك شيئا. اللهم أعزه وأعزز به، وانصره وانتصر به، وانصره نصرا عزيزا، افتح له فتحا يسيرا، واجعل له من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم اظهر به دينك وسنة نبيك حتى لا يستخفي بشيء من الحق مخافة أحد من الخلق. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الدعاة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة. اللهم ما عرفتنا من الحق فحملنا، وما قصرنا عنه فبلغنا. اللهم المن به شعثنا، واشعب به صدعنا، وارتق به فتقنا، وكثر به قلتنا، واعزز به ذلتنا، واغن به عائلنا، واقض به عن مغرمنا، واجبر به فقرنا، وسد به خلتنا، ويسر به عسرنا، وبيض به وجوهنا، وفك به أسرنا، وأنجح به طلبتنا، وأنجز به مواعيدنا، واستجب به دعوتنا، وأعطنا به سؤلنا، بلغنا به من الدنيا والآخرة آمالنا، وأعطنا به فوق رغبتنا يا خير المسؤولين وأوسع المعطين. اشف به صدورنا، وأذهب به غيظ قلوبنا، واهدنا به لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. وانصرنا به على عدوك وعدونا، إله الحق آمين. اللهم إنا نشكو إليك فقد نبينا صلواتك عليه وآله، وغيبة ولينا، وكثرة عدونا، وقلة عددنا، وشدة الفتن بنا، وتظاهر الزمان علينا. فصل على محمد وآله، وأعنا على ذلك بفتح منك تعجله، وبضر تكشفه، ونصر تعزه، وسلطان حق تظهره، ورحمة منك تجللناها، وعافية منك تلبسناها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم برحمتك في الصالحين، فادخلنا في عليين، فارفعنا بكأس من معين من عين سلسبيل، فاسقنا ومن الحور العين برحمتك فزوجنا، ومن الولدان المخلدين كأنهن لؤلؤ مكنون فأخدمنا، ومن ثمار الجنة ولحوم الطير فأطعمنا، ومن ثياب السندس والحرير والاستبرق فألبسنا، وليلة القدر وحج بيتك الحرام، وقتلا في سبيلك فوفق لنا يا الله، وصالح الدعاء والمسألة فاستجب لنا، وإذا جمعت الأولين والآخرين
يوم القيامة فارحمنا وبراءة من النار فاكتب لنا وفي جهنم فلا تغلنا وفي عذابك وهوانك فلا تبتلنا ومن الزقوم والضريع فلا تطعمنا ومع الشياطين فلا تجعلنا وفي النار على وجوهنا فلا تكببنا ومن ثياب النار وسرابين القطران فلا تلبسنا ومن كل سوء يا لا إله إلا أنت بحق لا إله إلا أنت فنجنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك أن تجعل فيما تقضي وتقدر من الأمر المحتوم في الأمر الحكيم من القضاء الذي لا يرد ولا يبدل أن تكتبني من حجاج بيتك الحرام المبرور حجهم المشكور سعيهم المغفور ذنوبهم المكفر عنهم سيئاتهم. إلهي آمين. وأن تجعل فيما تقضي وتقدر أن تطيل عمري في خير وعافية وتوسع في رزقي وتجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري. إلهي آمين. أعوذ بجلال وجهك الكريم أن ينقضي عني شهر رمضان أو يطلع علي الفجر من ليلتي هذه ولك قبلي تبعة أو ذنب تعذبني عليه. سبحان من هو حفيظ لا يغفل، سبحان من هو رحيم لا يعجل، سبحان من هو قائم لا يسهو. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله الطاهرين. तमाम मोमिन जो बाहर डाइनिंग हॉल में हैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि प्लीज अंदर प्रेयर हॉल में तशरीफ ले आएं। क़िबला मौलाना गुलाम रजा रूहानी साहब ज़ेबे मेंबर हुआ चाहते हैं। सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علا في توحده ودنا في تفرده الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين لا سيما على بقية الله في الأرضين وحجته إلى العالمين واللعن الدائم على أعدائهم ومنكري فضائلهم وغاصب بي حقوقهم أجمعين من يوم ظلمهم وغصبهم وعداوتهم إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. أما
بعد فقط قال الله الحكيم في كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون صلوا على محمد وعلى محمد آج بھی ایزان اکرامی روزے کے حوالے سے ایک مسئلہ آپ کی خدمت میں عرض کر دوں، بڑے کام کا مسئلہ ہی ہے اور رمضان کا مہینہ ہے تو مسئلہ پڑھنے میں بھی مزہ آئے گا، سمجھنے میں بھی، رمضان کے بعد شاید اس کا موقع اتنا نہیں رہتا کہ اس طرح کے مسائل پر بات ہو۔ ایک بات میں نے عرض کی تھی رمضان کے خاص طور پر روزے کی عبادت کی سگنیفیکنس کے بارے میں، اب میں نے عرض کیا تھا کہ باقی ساری عبادتوں میں اور روزے میں ایک بڑا ہی باریک سا فرق ہے، اور وہ یہ کہ ہر عبادت کچھ کرنے کا نام ہے، روزہ کچھ نہ کرنے کا نام ہے۔ یعنی باقی ہر عبادت میں آپ نے کچھ نہ کچھ کرنا ہے، وضو کر رہے ہیں، نماز پڑھ رہے ہیں، کوئی اور کام کر رہے ہیں۔ روزے میں یہ ہے کہ کچھ کاموں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، باقی جو کام کرتے ہو کرتے رہو، لیٹے ہوئے ہو، دوڑ رہے ہو، پڑھائی کر رہے ہو، گھر میں کوکنگ ہو رہی ہے، شاپنگ ہو رہی ہے، انسان قرآن پڑھ رہا ہے، ناول پڑھ رہا ہے، سب کر رہا ہے انسان، بس کچھ کام نہیں کرنے، وہ روزہ ہے۔ لہٰذا روزے کے اندر جو اہم ترین عنصر ہے وہ ہے اس کی نیت۔ یہ جو آپ کچھ بہت سارے کاموں کو چھوڑ کر بیٹھے ہیں، جیسے اس وقت بھی ہم میں سے کوئی کھیل نہیں رہا، ہم میں سے کوئی جناب علی مثال کے طور پر اچھل کود نہیں کر رہا، ہم میں سے جناب علی کوئی فرض کرنے کے لیٹا ہوا نہیں، بہت سارے کام ہم میں سے کوئی کھا نہیں رہا اس وقت، ہم میں سے کوئی پی نہیں رہا اس وقت، لیکن اب روزے کی نیت کسی کی بھی نہیں۔ وہ جو چھوڑتے ہیں ان کاموں کو خاص نیت کے ساتھ چھوڑتے ہیں۔ اب ایک بات میں نے روزے کے بارے میں عرض کی تھی، رمضان کے بارے میں میں نے عرض کیا تھا کہ رمضان کے روزے کی امپورٹنس میں نیت اتنا زیادہ اہم ہے کہ ایک لمحہ بھی اگر بغیر نیت کے گزارا تو روزہ باطل ہو جائے گا۔ لیکن یہ خصوصیت صرف رمضان کے روزے کی ہے کہ ایک لمحہ بھی اگر بغیر نیت کے گزارا تو روزہ باطل ہو جائے گا، ورنہ روزے کی میں اس وقت بالکل ایک پرائمری لیول کا مسئلہ عرض کر رہا ہوں، سیکنڈری لیول پہ نہیں جا رہا ہوں، کچھ ڈیٹیلز ہیں اس کو ابھی میں تھوڑا سا بائی پاس کر رہا ہوں۔ جو پرائمری لیول ہے مسئلے کا وہ یہ ہے کہ تین طرح کے روزے ہمارے پاس ہیں، ایک رمضان کا روزہ، ایک رمضان کی قضا، اور ایک مستحبی روزہ۔ یعنی اگر رمضان کا مہینہ مکمل ہونے کے بعد آپ روزہ رکھنا چاہتے ہیں، بہت سارے دن آتے ہیں روزہ رکھنے والے درمیان میں جو بڑے اہم ہیں، 18 ذی الحج کا روزہ ہے اور 15 شعبان کا روزہ ہے اور جناب علی فرض کر لیں کہ 27 رجب کا روزہ ہے اور جناب علی امام کی ولادت کے اوپر روزہ ہے اور مختلف دہو الارض کا روزہ جو اہم ترین روزوں میں سے، 24 ذی القعدہ کا روزہ انتہائی اہم روزوں میں سے، تو بہت سارے انسان روزے رکھنے کے دن آتے ہیں۔ تو وہاں پر حکم شریعت یہ ہے کہ جب تک تمہارا کوئی واجب روزہ باقی ہے تب تک تمہیں مستحب روزہ رکھنے کی پرمیشن نہیں ہے۔ رمضان کے مہینے میں کسی وجہ سے بھی روزہ مس ہو گیا، مسافرت پیش آ گئی، خدا نخواستہ بیماری آ گئی، کوئی اور ایسا مسئلہ آ گیا کہ روزہ نہیں رکھ سکے، تو رمضان کے بعد پہلے اس کی قضا کرنی ہے، اس کے بعد مستحب روزہ رکھنے کی اجازت ملے گی، ورنہ مستحب روزہ رکھنے کی اجازت ہی نہیں ملے گی۔ لیکن جو نیتوں کا معاملہ ہے وہ رمضان کے روزے میں اس کا لیول اور ہے، رمضان کی قضا میں اس کا لیول اور ہے، مستحب روزے میں اس کا لیول اور ہے۔ یہ اگر میں صحیح طرح سمجھا پایا تو بڑا ہی جو ہے وہ اچھا مسئلہ بن جائے گا۔ رمضان کا جو رمضان کے مہینے میں روزہ ہے، ایک منٹ بھی بغیر نیت کے نہیں گزار سکتے ہیں۔ یعنی جیسے ہی فجر کی اذان کا وقت آیا، روزہ شروع ہونے کا وقت آیا، نیت کرنے کا وقت گیا، اگر کر لی تھی تو کر لی تھی، ورنہ روزہ گیا تمہارے ہاتھ سے، غور فرمانے، یعنی نیت کرنے کا وقت ختم ہو گیا۔ لیکن اگر رمضان کی قضا کرنی ہے تو فجر کی اذان کے وقت روزے کی نیت کا وقت ختم نہیں ہوتا، یعنی شوال میں، ذوالقعدہ میں، ذوالحج میں، فرض کرنے کہ کبھی اور آپ رمضان کے روزے کی قضا کر رہے ہیں، تو نیت فجر کی اذان پہ، نیت کا وقت فجر کی اذان پہ ختم نہیں ہوتا، نیت کا وقت ختم ہوتا ہے ظہر کی اذان پہ۔ یعنی فرض کر لیں فجر کی نماز پہ اٹھے، آپ کا روزہ رکھنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا، آپ نے نماز پڑھی، نماز پڑھ کے آپ سو گئے، آپ کی آنکھ کھلی صبح، مثال کے طور پر سنڈے تھا، 11 بجے آپ کی آنکھ کھلی، 11:30 بجے آپ کی آنکھ کھلی،
अब तक आपने कोई चीज़ खाई पी नहीं, अगर कुछ खा पी ली फिर तो गया है रोज़ा उस दिन का, लेकिन आपने कुछ खाया नहीं है, पिया नहीं, कोई ऐसा काम नहीं किया जिससे रोज़ा बातिल होता है, आपके दिल में ख्याल आया कि क्या ही अच्छा होता है मैं रोज़ा रख लेता, खासतौर पर विंटर है मिसाल के तौर पर, 11:30 तो बज गए, अभी 4 बजे रोज़ा खुल जाएगा, 5 बजे रोज़ा खुल जाएगा, है ना, बहुत जल्दी मगरिब की अज़ान हो जाती है। आपने कहा 5-6 घंटे की बात है, अगर ये नियत कर लेते आज रोज़े की तो रोज़ा हो जाता है। एक दोपहर की अज़ान का वक्त अभी नहीं आया और आपने अब तक कोई ऐसा काम नहीं किया जैसे रोज़ा बातिल होता हो, तो रमज़ान की कज़ा में दोपहर की अज़ान के वक्त तक नियत का वक्त बाकी रहता है। अगर आप दोपहर की अज़ान से 1 मिनट पहले भी नियत कर लेंगे और फिर पूरा दिन रोज़े से गुजार देंगे जबकि पहले कोई ऐसा काम नहीं किया था, उस दिन का रोज़ा काउंट हो जाएगा। तो जो रमज़ान के अंदर टाइमिंग थी, फजर की अज़ान पे आके वक्त ख़त्म हो जाता था। रमज़ान की कज़ा जोहर की अज़ान के वक्त तक, इस शर्त के साथ कि उससे पहले कोई ऐसा काम ना किया हो जिससे रोज़ा बातिल होता। और अगर रमज़ान की कज़ा भी आपके ऊपर नहीं है, यानी अब आप फ्री हैं, आपके सारे डेब्ट्स जो है वो अदा हो चुके हैं जनाब अली, आप कोई उधार बाकी नहीं रखा आपने खुदा का, सारे के सारे उधार आप जो है वो दे चुके हैं और अब आपको रोज़ा रखना है मुस्तहब रोज़ा, तो मुस्तहब रोज़े की नियत का वक्त बाकी रहता है इफ्तार के वक्त तक। ये थर्ड एंड लास्ट लेवल, यानी अगर मिसाल के तौर पर फर्ज कर लें कि इफ्तार का वक्त है, जैसे आजकल 8 बजे विंटर के अंदर मसलन फर्ज कर लें 6 बजे, शाम के 5:30 बजे आपको ख्याल आया कि यार सुबह से आज तक अभी तक ना मैंने कतरा पानी पिया है, ना एक खाना खाया है, ना कुछ कुछ भी नहीं लिया, मैंने कोई ऐसा काम नहीं किया जिसे रोजा बातिल होता, काश नियत कर ली होती मेरा रोजा हो गया होता। इत्तेफाक ऐसा हुआ जनाब अली के जो है रात को देर से खाया था 2 बजे 3 बजे मिसाल के तौर पर 4 बजे, और उसके बाद फजर पढ़ के सो गए थे, आंख ही खुली शाम को मसलन 3 बजे, फिर जोहर की नमाज पढ़ी और नहीं पढ़ी और फारिग हुए, तब तक 4:30 बज गए, आपने देखा कि बाबा आधे एक घंटे में इफ्तार का वक्त आने वाला है, और ख्याल आया कि अब तक मैंने ऐसा कोई काम नहीं किया जिससे रोज़ा बातिल होता, अगर नियत कर ली होती तो आज का रोज़ा हो गया होता। तो क्या रोज़ा रख सकते हैं? हाँ, ये बेनिफिट सिर्फ उसी को मिलेगा जिसका उधार नहीं है, जिसके रमज़ान की कज़ा बाकी थी उसका तो ये दिन गया, कज़ा का वक्त गुजर चुका है, दोपहर की अज़ान पे नियत का वक्त था, मुस्तहब रखने की इजाज़त नहीं है इसलिए कि पुराना उधार बाकी है, उसका तो दिन गया, वो तो लॉस में है। लेकिन जिसका पुराना उधार उतर चुका है, इस आदमी को इजाज़त है कि 5 तो बहुत दूर की बात है, मगरिब की अज़ान से 1 मिनट पहले भी रोज़े की नियत कर ले, 1 मिनट बाद इफ्तार का वक्त आ जाएगा, पूरे दिन का रोज़ा रखने का सवाब मिल जाएगा। तो मुस्तहब रोज़े की नियत का वक्त मगरिब की अज़ान के वक्त तक बाकी रहता है। तो ये 3 लेवल्स हुए, पहला लेवल रमज़ान का अपना रोज़ा, इसका एक लम्हा भी बगैर नियत के नहीं गुजार सकते, रमज़ान की कज़ा दोपहर की अज़ान के वक्त तक नियत करने का वक्त बाकी रहता है, और मुस्तहब रोज़ा मगरिब की अज़ान के वक्त तक, इफ्तार के वक्त तक वक्त बाकी रहता है। शर्त वही है इन दोनों सूरतों में कि कोई ऐसा काम ना किया हो कि जिससे रोज़ा बातिल हो जाता। अगर बात यहां तक क्लियर हो गई है तो एक बात मैं मजीद क्लियर कर दूं, और वो ये कि रमजान के अलावा बाकी 11 महीनों में अगर आपने रमजान की कजा रखी है और अगर आपका रोजा तोड़ने का दिल चाहे तो फिर वही वाला कानून कि दोपहर की अजान के वक्त से पहले रोजा तोड़ भी सकते हैं विदाउट एनी रीजन। आपने सहरी खाई, रोज़ा रखा, सब कुछ हो गया, सुबह 10-11 बजे उठे, ख्याल आए कि आज रोज़ा नहीं रखना था, कोई बात नहीं रोज़ा खोल लो, सुबह 11 बजे नाश्ता कर लो, नियत के बावजूद भी दोपहर की अजान का वक्त आ गया उसके बाद रोज़ा नहीं तोड़ सकते, रमज़ान में फजर की अजान के बाद ही नहीं तोड़ सकते, रमज़ान का तो क्राइटेरिया अलग है बिल्कुल, रमज़ान में तो एक आप रोज़ा तोड़ने की परमिशन ही नहीं है, हराम है। लेकिन रमज़ान की कज़ा शवाल में, ज़िलक़ादा में, ज़िलहज्जा में आप रमज़ान की कज़ा रख रहे हैं, कज़ा थी साल एक दिन रोज़े रह गए थे, जैसे ख़वातीन में हर साल रह जाते 4-5 रोज़े, कज़ा रखते ठीक है, ज़ोहर की अज़ान का वक्त आने से पहले विदाउट एनी रीज़न भी तोड़ सकते हैं। आज शॉपिंग का मूड हो गया, बहुत थकन हो जाएगी, रोज़ा पूरा नहीं होगा, चलो अभी से तोड़ देते, तोड़ दो। आज जनाब अली कोई काम पेश आ गया, मसलन कोई ऐसा मसला हो गया, या फर्ज करें जनाब अली रोज़ा रखा था, सुबह 10 बजे पता चला कि फ्रेंड्स एकदम से सरप्राइज विजिट पर आ गए, आज हमारे हम आपके घर गैदरिंग करने आए, अब आपने सोचा मैंने रोज़ा रखा हुआ है क्या करूं,
इनके सामने भूखा रहूंगा, वो भी अच्छा नहीं है, दोस्त लोग आ गए, ठीक है, दोपहर के अजान का वक्त नहीं आया, रोजा तोड़ दें, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई कफारा नहीं, कोई गुनाह नहीं, कोई कुछ भी नहीं। हाँ, दोपहर के अजान का वक्त आ गया, उसके बाद अगर जानबूझ कर रमजान का रोजा तोड़ेंगे, कजा रमजान की, कजा रमजान के अलावा तोड़ेंगे तो कफारा भी लगेगा। दोपहर के अजान का वक्त आने के बाद तोड़ने की परमिशन नहीं है, लेकिन दोपहर के अजान का वक्त आने से पहले तोड़ने की परमिशन है, पूरी जिम्मेदारी के साथ अर्ज कर रहा हूँ, बिला वजह भी तोड़ने की, मौलाना सामने बैठे वो खुद ब खुद एक ताईद है, अल्हम्दुलिल्लाह हासिल है, तो जो है बिला वजह भी रोजा तोड़ने की परमिशन है। और बिल्कुल उसी तरह मुस्तहब रोजा मगरिब के अजान से एक मिनट पहले तोड़ने की परमिशन भी है। आपने मुस्तहब रोजा रखा था, मिसाल के तौर पर फर्ज कर लें, मुश्किल है ये तो, अब ऐसी मैं बात कर रहा हूं जो बिल्कुल जिसे कहते हैं ना बेतुकी बात है, लेकिन समझाने के लिए मसले को, कि फर्ज कर लें मगरिब की अजान से 10 मिनट पहले आपको दिल चाहे कि मुझे रोजा नहीं रखना, ओके तोड़ दो, तुम्हारा नुकसान है, इतना अजीम सवाब तो जाया हो रहा है, कोई कफारा नहीं है, बिकॉज मुस्तहब रोजा इज नॉट एन ऑब्लिगेशन, इज ओनली रिकमेंडेशन। अब ये प्रैक्टिकली कहां पर आकर फंसता है मैं आपको बताऊं, बड़े काम का मसला, सलवार पढ़ दीजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद, ये मसला आज बयान करने का इरादा नहीं था, लेकिन अब बात आ गई है तो मैं चाह रहा हूं इस बात को कंप्लीट कर लूं, बड़ी अहम बात है। मुस्तहब रोजे के बारे में एक मसला बड़ा मशहूर है कि अगर कोई शख्स दावत दे तो रोजा खोल लेना चाहिए, यह है मुस्तहब रोजे के बारे में, ना रमजान के रोजे की बात हो रही है, ना रमजान की कजा की बात हो रही है, कोई शख्स दावत दे तो रोजा खोल लो। अच्छा, अब ऐसा होता है वो लोग जो रोजा रखने के मामले में बड़े कॉन्शियस हैं, जिनकी कजा कोई भी नहीं होती, बाकायदगी से रोजे रखते हैं, और उसके अलावा साल भर में कई सारे मुस्तहब रोजे रखते हैं, 15 शाबान का रोजा रखा है, और 27 रजब का रोजा रखा है, और 24 ज़िलकादा का रखा है, और 18 ज़िलहज का रखा है, वगैरह वगैरह। अब जनाब अली जो है वो सामने से किसी ने दावत दे दी, किसी ने ऑफर कर दी कि यार अब हमारे साथ खाना खाइए, अब वो दिल जनाब अली है कि मानता ही नहीं, दिल ये है कि साहब कुछ भी करें रोजा पूरा करें, उधर से मोमिन दावत दे रहा है और उसकी दावत को रोकना पड़ रहा है। मौलाना साहब मसला पूछा, मौलाना का साहब रोजा खोलना सवाब है, यानी इस वक्त आपने रोजा रखा हुआ था, रोजे के दौरान अगर कोई मोमिन दावत दे रहा है खाना खाने की तो सवाब यह है कि रोजा खोल दो। अच्छा, अगर रोजा खोल दोगे तो डबल सवाब के हकदार करार पाओगे, एक रोजा पूरा करने का सवाब, सॉरी रोजा रखने का सवाब, और एक मोमिन की दावत को एक्सेप्ट करने का सवाब। ये मसला क्यों समझा रहा हूं, यानी ये वो डायमेंशन है इस्लामी फिका और इस्लामी तालीमात का कि जिस अंदाज से बाज़ औक़ात हम सोचते नहीं। मैं आजकल की कुछ टर्मिनोलॉजीज इस्तेमाल कर रहा हूं ताकि हमें मसले को समझ में आए। आज दुनिया में बात होती है ह्यूमन राइट्स की, इंसानी हकूक, और दुनिया में बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन हैं जो ह्यूमन राइट्स के ऊपर काम कर रही हैं कि साहब इंसान का ये राइट है, इंसान का ये राइट है, इंसान का ये राइट है, लेकिन दुनिया में जो ह्यूमन राइट्स के ऊपर बात होती है, जरा परवरदिगार आलम से पूछें कि ह्यूमन राइट्स का लेवल कहां तक है। यानी इस्लाम यहां तक कहता है कि अगर एक मोमिन ने तुम्हें कोई चीज खाने की ऑफर की और तुम ठुकरा रहे हो, ये भी तुम उसका राइट पामल कर रहे हो, इतना ज्यादा है ह्यूमन राइट। यानी अगर एक मोमिन की ख्वाहिश है कि तुम उसके साथ, मिसाल के तौर पर एक कुकी है, कैंडी है, कोई पता नहीं बिस्किट है, कोई बिरयानी है, कोई बर्गर है, कोई कोल्ड ड्रिंक है, कुछ भी है, उसकी ख्वाहिश है कि एज अ फ्रेंड आप उसके साथ शेयर करो, आपको ऑफर कर रहा है और आप उसको रिफ्यूज कर रहे हो, यह भी दर हकीकत उसका हक है जो आप पामाल कर रहे हो। यानी उसका हक यह है कि तुम उसकी बात को रखो, उसकी बात का एहतराम करो। अब होता यह है कि मुस्तहब रोजे के अंदर रमजान के अलावा होता यह है कि सुबह मैंने फजर पर जब सहरी की तो एक मेरा कमिटमेंट अल्लाह से था कि बाबू तुझसे कमिटमेंट कर रहा हूं कि आज पूरा दिन खाऊंगा पीऊंगा नहीं, यही तो रोजा है, यही तो नियत है, एक मेरा कमिटमेंट अल्लाह के साथ है, तो अब अल्लाह का हक है कि जो अल्लाह से मैंने वादा किया है इसको पूरा करो, और मगरिब की अजान तक मैं कुछ खाऊं पीऊं नहीं, यह है रोजा। दरमियान में मोमिन ने ऑफर कर दी, दो हक टकरा गए, एक हकुल्लाह और एक हकुन्नास, एक अल्लाह राइट, एक ह्यूमन राइट या मोमिन राइट। अल्लाह का हक कह रहा है कि भूखे रहो, मोमिन को ठुकरा दो, मना कर दो उसको, नहीं खा सकता तुम्हारे साथ। एक मोमिन का हक है, वो कह रहा है कि खा लो, अल्लाह से कह दो परवरदिगार तुमसे वादा किया था, लेकिन सॉरी ये मोमिन बीच में आ गया है, लिहाजा अब तू
साइड पे समझाने की लर्ज कर रहा हूँ। देखिए बड़ा अहम नुक्ते पे लेकर आ गया हूँ। फिक्री मसले की हद तक मैं बयान कर देता बात खत्म हो जाती है एक जुमले के अंदर, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि इसका बैकग्राउंड को समझें, मुझे कहीं और तक लेकर जाना। इस्लाम में इंसानी हुकूक और ईमानी हुकूक कितने ज्यादा, एक मोमिन का हक कितना ज्यादा है इंसान पर। तो जब ये दोनों हक टकरा गए तो जाहिर सी बात है कि जो सोर्स टू डिसाइड इज द गॉड, के पालने वाले अब इन दो हकूक में से कौन सा हक ज्यादा है, किस हक को बचाना है और किस हक को कुर्बान करना है। बात अगर वाजिबात की होती, रमजान के वाजिब रोजे की होती, फिर तो चाहे अम्मा नाराज हो, अब्बा नाराज हो, बेगम नाराज हो, शोहर नाराज हो, बच्चे नाराज हो, भाई बहन नाराज हो, सब नाराज होते रहे, रोजा रखना है मुझे, वहां कोई ह्यूमन राइट नहीं चलेगा। लेकिन बात हो रही है मुस्तहब रोजे की। परवरदिगार कह रहे हैं, जो खुदा से किया हुआ वादा है वो कह रहा है, हकुल्ला कह रहा है कि भूखे रहो, मोमिन कह रहा है कि खाना खा लो। जब खुदा से पूछने जाएंगे खुदा जवाब देगा कि मोमिन, जब मेरा और मेरे बंदे का हक टकरा गया और मुस्तहब हक है, मैं तुझे इजाजत देता हूं कि तू मेरे हक को छोड़ दे, उसके हक को पूरा कर दे। नहीं नहीं, ऐसा नहीं। खुदा कह रहा है ना फकत इजाजत दे रहा हूं, मैं रिकमेंड करता हूं कि तू उसके हक को पूरा कर ले। फायदा तुझे ये होगा, मैं तुझे उसके हक को पूरा करने का सवाब भी दूंगा, अपने हक को पूरा करने का सवाब भी दूंगा। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। तो अगर सिर्फ मेरा हक पूरा करेगा, रोजा रखेगा, तो सिर्फ रोजा रखने का सवाब मिलेगा, उस सवाब से महरूम हो जाएगा। अगर बाय वन गेट वन फ्री वाला कुछ काम करना है तो उसकी बात मान ले, पेट भी भर जाएगा, रोजा रखने का सवाब भी मिल जाएगा। अब जरा गौर कीजिए कि इस मसले के पीछे बैकग्राउंड क्या था, और बास मकामात पर इसी मसले का हम गलत इस्तेमाल कैसे करते हैं, ये भी बता दूं। मिसयूज ऑफ द लॉ इसी को कहते हैं। अम्मा को पता है बच्चे ने रोजा रखा है, ठीक है कोई बात नहीं, मुस्तहब रोजा है ना, सुबह ही बेटा दावत दे रही हूं मैं, खाना खा लो। यानी बास घरों में रसम बना ली गई है कि बेटा रोजा रखो, सुबह हम दावत देंगे, तुम खाना खा लेना। ये प्री प्लान नहीं चलता है, मजाक नहीं बनाना है इस मसले को, आप समझ रहे हैं क्या कहना चाह। ये नहीं है जनाब अली की, ठीक है अच्छा हम रोजा रखते हैं, देखो बात सुनो आज दावत दे देना, रोजा पूरा नहीं होगा, मैं चाह रहा हूं रोजे का सा डबल डबल, अल्लाह को बेवकूफ मत बनाओ। वाकई तुमने रोजा रखा तो ऑफिस में आ गए थे, कॉलेज में चले गए थे, स्कूल में चले गए थे, किसी शहर के चले गए, किसी को बताने की जरूरत भी नहीं है। देखिए रोजे में पेशानी पर लिखा हुआ नहीं था कि आई एम फास्टिंग नाउ, ये आपका और आपके खुदा के दरमियान का मामला है कि आपने रोजा रखा हुआ है। आप किसी मोमिन के आगे उसे दावत दी, नहीं जरूरत है इतना कहने की मैंने रोजा रखा हुआ है। आपने चुपचाप जनाब अली उसकी दावत थी, आपने देखा कि वाकई वो दिल से चाहता है कि आप उसकी दावत को एक्सेप्ट करें, आपने कुछ उठाई खाली खत्म। यानी आपने दिल में आपने खुदा से कहा खुदाया तेरी खातिर भूखा था, तेरी खातिर खाना खा रहा हूं, रोजा रखने का सवाब भी मिलेगा, मोमिन की बात को मानने का सवाब भी मिलेगा, उसकी दावत को कबूल करने का सवाब भी मिलेगा। लेकिन घर में रसम बना ली जाए कि हाँ भाई रोजा रखेंगे 15 शाबान का, और सुबह 10 बजे दावत होगी एक की तरफ से, और सबको खिला दिया जाएगा और रोजा गया, तो ये मजाक जो है वो शरीयत में नहीं चलता। एक सलवात भेज दीजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये बात आई थी एक दो दिन पहले, शायद आप उसमें नहीं होंगे, कि एक नियत भी इंसान कर ले अगर रमजान की पहली रात को, तो सारे रोजों की नियत हो सकती है, और हर रोजे की अलग अलग नियत भी की जा सकती है। काफी डिटेल से इस मसले को हमने डिस्कस किया था कि यहाँ पर शरीयत ने इस बात की इजाजत दी है कि चाहो तो एक ही नियत में सारे सारे रमजान के रोजों की नियत कर लो, उसको फर्क नहीं पड़ता। एक सलावत भी दीजिएगा मोहम्मद वाले मोहम्मद। सूरह मुबारक यासीन पर हम मुसलसल बात कर रहे हैं, और जाहिर सी बात है कि अब मैं चाह रहा था कि रमज़ान में जो हम एक बड़ी मशहूर दुआ जो पढ़ते हैं, या अली या अज़ीम या गफूर या रहीम, थोड़ा सा इस हवाले से रमज़ान की सिग्निफिकेंस और इस दुआ का किरदार रमज़ान के तारुफ में क्या है। लेकिन वो थोड़े से लंबी गुफ्तगू है 10-15 मिनट की, और अभी सिर्फ बचे हमारे पास 5-8 मिनट बचे, तो मैं चाह रहा हूँ कि कुछ आयतें एक दो हम देख लें इंशाल्लाह, कल परसों जब भी मौका मिलेगा उस हदीस उस दुआ पर थोड़ी सी गुफ्तगू करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यासीन वल कुरान हकीम, कुरान हकीम की कसम, इन्नकल अमदल मुरसलीन, ए मोहम्मद तुम यकीनन हमारे फरिस्तादगान में से हो, हमारे रसूलों में से हो, भेजे हुओं में से हो, अला सिरात मुस्तकीम सीधे रास्ते पर हो। तंजील अज़ीज़ रहीम, ये कुरान जो है वो अज़ीज़ और रहीम परवरदिगार के नाजिल करदा किताब है। लितुन्दिरा क़ौमम मा उन्दिरा आबाउहुम फ़हुम ग़ाफ़िलून, और ए हबीब हमारा
तुम्हें जो भेजने का मकसद है और तुम्हारे जिस दुनिया में मबूस होने का जो मकसद है वो ये है कि तुम देरा कौमन, सबसे पहले तुम्हारा काम है डराना। मा उन देरा आबा हो, उस कौम को डराना कि जिनके आबा अजदाद को डराया नहीं गया। एक तर्जुमा यह है और एक तर्जुमा जो माँ को माए मौसूला लिया है वो तर्जुमा यह जनाब अली कि उस कौम को डराओ उसी अंदाज से जिस अंदाज से उनके आबा अजदाद को डराया गया। लेकिन बहरहाल फहम गाफिलून, ये गफलत के अंदर हैं, ये गाफिल हैं, तवज्जो इनकी नहीं है। इंसान के साथ जो सबसे बड़ा मसला है वो है गफलत का। सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो इंसान के साथ है, यानी आखिरत को लूज करने के हवाले से, आखिरत के बेनिफिट्स को लूज करने के हवाले से, वो है गफलत। यानी बाज़ औक़ात इंसान को ये होश ही नहीं होता कि कितने दिन गुजर गए मैंने खुदा को याद ही नहीं किया। इंसान सोचता है कितने दिन गुजर गए मैंने मौला को याद ही नहीं किया, कितने दिन गुजर गए मेरा परवरदिगार से राबता ही नहीं हुआ। यानी ये बड़ा अहम मसला है इंसान का, बड़ा अहम मसला। जैसे बाज़ औक़ात मैं आपको बताऊं, जैसे आप में से वो साथी कुछ जो मिसाल के तौर पर परदेश में हैं और उनके इंतहाई अजीज ब्लड रिलेशंस पाकिस्तान में हैं, हिंदुस्तान में हैं, किसी और इलाके में, तो बाज़ औक़ात आपको ख्याल आता है 6 दिन 7 दिन गुजरने के बाद एक हफ्ता हो गया अम्मा से बात नहीं हुई। यानी ऐसा नहीं कि खुदा ना खासा आपका रिलेशन माँ से जो है वो स्ट्रांग नहीं है, लेकिन बहरहाल अब है, ऐसा हो गया कि भाई एक हफ्ता गुजर गया बात नहीं हुई, 2 हफ्ते हो गए बात नहीं हुई, 3 हफ्ते हो गए बात नहीं हुई, चलो अम्मा से बात करते हैं, अब्बा से बात करते हैं, भाई से बात नहीं हुई। यार 3 महीने गुजर गए भाई से बात ही नहीं हुई, ऐसा होता कि नहीं होता? खुदा इसका मतलब ये नहीं कि दुश्मनियाँ हो गई हैं, लेकिन बहरहाल परवरदिगार जो सुबह शाम कहता है कि मुसल्ले पे आ जाओ, सजदे में सर झुका, तो खुदा चाहता है कि रिलेशन कभी भी ब्रेक ना होने पाए। ये जो हर नमाज के आखिर में कहा सलाम अलैक, ये जो अय्यूह नबी व रहमतुल्लाह व बरकातुहू, यानी चाहे तुम वैसे वाला सलाम ज्यादा पढ़ो ना पढ़ो, दुनिया के शिया हो चाहे सुन्नी हो, तुम्हें एक सलाम तो पैगंबर को करना ही करना है हर नमाज के अंदर, तुम्हारा रिलेशन ब्रेक ना हो। यानी जो नमाज नहीं पढ़ते हैं वो कितने बड़े नेमत से महरूम है उनको अंदाजा ही नहीं। एक मुस्तकिल रिलेशन है कि ठीक है परवरदिगार एक दिन में कम से कम 5 मरतबा हमारा रिलेशन तेरे साथ है, चाहे 2-2 मिनट का ही सही, 3-3 मिनट का ही सही, सुबह सवेरे 1-2 मिनट की कॉल है, दोपहर में जनाब अली 4-8 मिनट की कॉल है, शाम को 6-7 मिनट की कॉल है, लेकिन खुदा रिलेशन है। अजान है वहां से कॉल, नमाज जवाब है यहां से कॉल। बाज़ औक़ात अजान आती है नमाज नहीं पढ़ते, मिस कॉल हो जाती है। कितना बदनसीब वो इंसान जो परवरदिगार की कॉल को मिस कर दे और उसको दोबारा आंसर भी ना करे। कोई अच्छी अहम कॉल होती है मिस हो जाती है तो क्या करते हैं, चलो एक मरतबा मिस हो गई आप नहीं उठा सके फोन किसी फॉर द एनी गुड रीजन, आप जॉब पे थे मिसाल के तौर पर, वॉशरूम में थे, पता नहीं किसी और जगह बिजी थे, किसी अफसर के सामने बैठे थे, तो आखिर आप फौरन कोशिश करते हैं जैसे ही मौका मिला फौरन इसी कॉल को रिस्पॉन्स करें। परवरदिगार की कॉल भी मिस होती है, रिस्पॉन्स करें एज इमीजिएट एज पॉसिबल, एज सून एज पॉसिबल। गफलत इंतहाई अहम मरहला है और इस गफलत को मिटाने के लिए खुदा की कसम जितना स्ट्रॉन्ग सिस्टम अहले बैत या आधार के मानने वालों के पास है इतना किसी के पास नहीं। आप देखिए पूरी जिंदगी में पूरे साल में कितने इवेंट्स ऐसे हैं जो आपके इस बॉन्ड को रिन्यू करते हैं। कभी मुहर्रम के नाम पर, कभी रमजान के नाम पर, ये तो साल के 2 मेन सीजन हो गए, लफ्ज सीजन इस्तेमाल करूं समझाने के लिए, खुदा ना खास्ता 2 मौसम हो गए कि जिसमें आप अहले बैत या अथार से, परवरदिगार आलम से, कुरान मजीद से रिलेट हो जाते हैं। कभी रमजान में रिलेट हो रहे हैं, मुहर्रम में रिलेट हो रहे हैं, ये तो मेन दो हो गए। फिर दरमियान में रजब का महीना आ रहा है, विलादत आ रही, शाबान का महीना आ रहा है, विलादत आ रही, रबी अव्वल का महीना आ रहा है, विलादत आ रही। कुछ महीने हैं जिसमें ऐसा लगता है कि परवरदिगार छोड़ रहा है लेकिन छोड़ नहीं रहा। यही तो दर हकीकत इम्तिहान है कि इम्तिहान के दिनों में तो सब पढ़ते हैं, इम्तिहान के अलावा देखो कितना पढ़ने वाले है ना। कुछ लोग होते हैं जो इम्तिहान के दिनों में तो पढ़ते ही पढ़ते पास होना है, लेकिन इसके अलावा तुम कितना याद करते हो खुदा को, इसके अलावा कितना अहले बैत को याद करते हो, इसके अलावा कितना खुदा से और अहले बैत से रिलेट हो। इस रिलेशन को, ये गफलत को मिटाने के लिए जो तज़क्कुर है, मैंने कल भी अर्ज किया था मजालिस का फायदा क्या है। मजालिस का फायदा ये है कि इंसान बहरहाल अगर आगे नहीं बढ़ेगा तो कम अज कम पीछे नहीं हटेगा,
और स्लोली ग्रेजुअली अगर हुसैन के दर से इंसान मुर्तबित रहेगा तो यकीनन हुसैन उसको अपनी तरफ खींच लेने वाले हैं फाइनली, और उसने जनाब अली फलाह और कामयाबी के रास्ते पा लेना। फहम गाफिलून लकद हक्कल कौल अला अक्सरहिम फहम ला युमिनून, अक्सर इनमें से ऐसे हैं जिन पर कौल हक इन पर वाज़ हो चुका है लेकिन ईमान लाने वाले नहीं है। मैं आज कुछ तफासिर देख रहा था, स्पेशली कुछ हमारे गुज़िश्ता सदियों के यानी आज तकरीबन 1000 साल पहले के 800 साल पहले उलमा की तफासिर, उसमें मुझे अजीब नुक्ता नज़र आया और जाहिर सी बात है कि इस पर अब रिसर्च करना बाकी, लेकिन मैं आपके साथ वो शेयर कर रहा हूँ नुक्ता, बड़ा अहम नुक्ता। कहा कि लकद हक्कल कौल अला अक्सरहिम फहुम ला युमिनून, अक्सर पर बात वाज़े हो गई है फिर भी ईमान नहीं ला रहे हैं, इसका ताल्लुक मौलाए कायनात अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की विलायत से। हबीब याद रखना, अक्सर इनमें से वो होंगे जिनके लिए विलायत अली जो है वो साबित हो जाएगी लेकिन बहरहाल ईमान लेकर नहीं आने वाले। जिन्होंने का इस्तदलाल ये था कि बहरहाल मक्की सूरे में जमाने में सूरा नाजिल हुई लेकिन इसके फौरन बाद एक वक्त वो आया कि जब जनाब अली फौज दर फौज लोग आलम इस्लाम में आ गए फतेह मक्का के बाद, तो बाज़ाहिर आयत खत्म हो जानी चाहिए थी कि अब तो वो जो बात ना रही वो कुफर वाली, अहले मदीना ईमान ले आए अहले मक्का ईमान ले आए, तो अब कहाँ रहे कि अक्सर ला युमिनून। कहा नहीं, अक्सर फिर भी ला युमिनून रहेंगे, परवरदिगार की वहदानियत पर ईमान लाना ठीक, नबी की नबूवत पर ईमान लाना ठीक, लेकिन अली की विलायत पर जब तक ईमान नहीं लाए दर हकीकत ला युमिनून ही रहे। अब इनके बारे में जो कुरान का स्टेटमेंट है, अरे यहाँ पर यूँ समझ लीजिए कि कुरान एक तरह से बरहमी का इजहार कर रहा है, नाराजगी का इजहार कर रहा है, परवरदिगार आलम अपने गजब का इजहार कर रहा है। इन्ना जअलना फी आनाकिहिम अगलालन फहिया इलल अज़्कान फहुम मुक़महून, ये वो लोग जो हक वाज़े होने के बाद ईमान नहीं ला रहे। देखिए, जिसके लिए हक वाज़े नहीं हुआ और खुदा ना खास्ता वो ईमान नहीं लाया उसका मसला और है, उसके साथ परवरदिगार का ट्रीटमेंट बिल्कुल अलग होगा। एक अब बंदे को मालूम ही नहीं था सिरे से, खुदा उसको उठाकर जनाब अली शिमरो यजीद के साथ नहीं डाल देगा जिसको पता ही नहीं था कि हक क्या है बातिल क्या है। लेकिन जिसके लिए क्लियर हो गया, जिसने गदीर के मजमे में सुन लिया पैगंबर ने अपने हाथों पर उठाया मौला कायनात को, फिर फरमाया मन कुंतु मौला फहादा अली मौला, ईच एंड एवरीथिंग इज क्रिस्टल क्लियर, फिर भी जाके ईमान ले रहा है, परवरदिगार इसको नहीं छोड़ने वाला। इनके लिए जो बरहमी है लकद हक यानी ये जहन में रखिएगा वरना मुमकिन आप सवाल कर दें मौलाना साहब परवरदिगार इतने ज्यादा गजब का मुजाहरा कैसे कर रहा, परवरदिगार ऐसी बात क्यों कर रहा, इन पर रास्ते बंद क्यों कर रहा। भाई रास्ते इसलिए बंद कर रहा है कि इन्होंने खुद रास्ते बंद किए। लकद हक्कल कौल पहले बात वाजे हो गई है, हक्कल कौल वाला अक्सर है 100% यानी अबू जहल अगर जवाब दे रहा है कि मोहम्मद मुझे नहीं मालूम था तुम इतने बड़े जादूगर जो मैंने कल वाकया बयान किया, तो अब तो अबू जहल ने खुद अपने हाथ से बंद किया ना, तो अब अच्छा उससे पहले पैगंबर ने उसको अबू जहल नहीं कहा था, इस वाकये के बाद पैगंबर ने कहा अंता अबू जहल, तुम अबुल हिकम नहीं अबू जहल हो, तुम यू आर नॉट द फादर ऑफ लिटरेसी, यू आर द फादर ऑफ इलिटरेसी, इसलिए कि तुम्हारे ईमान ना लाने के चक्कर में सैकड़ों की तादाद में लोग हैं जो ईमान नहीं ला रहे, सिर्फ तुम्हारी वजह से रुके हुए, तो तुम जो है वो ईमान और इल्म को प्रोपोगेट नहीं कर रहे हो, तुम जहालत को प्रोपोगेट कर रहे हो, तुम जहालत के एम्बेसडर हो। अब ये इन लोगों के लिए इन्ना जअलना फी आनाकिहिम अगलालन, आनाक जमा है उनुक, उनुक कहते हैं गर्दन को, अगलाल जमा है गुल की या गल की, ये सब ये लफ्ज इस्तेमाल होता है बाज़ वक़्त अहले बैत अतहार के मसाइब में, गुल जंजीर, गुल गले का तौक। इन्ना जअलना फी आनाकिहिम अगलालन, हमने इनकी गर्दनों में तौक डाल दी है। अब देखिए अंदाज, इन्ना जअलना फी आनाकिहिम अगलालन फहिया इलल अज़्कान, और ये तौक ऐसे तौक हैं जो छोटे छोटे तौक नहीं हैं, उनकी ठोड़ियों तक आ गए, यानी इतने बड़े तौक हैं जिसने जाकर हिट किया है सीधा जाकर ठोड़ी तक, यानी कदीम रोमन हिस्ट्री के अंदर भी नजर आता है, अरब हिस्ट्री के अंदर भी नजर आता है कि बाज़ औकात अपने कैदियों को जो इस अंदाज से टॉर्चर किया जाता था कि उनको सिर्फ तौक नहीं पहनाए जाते थे, ऐसे तौक पहनाए जाते थे जो जाकर हिट करते थे थोड़ी तक, तो इसका नतीजा ये होता था कि जो कैदी होता था वो उसी तरह से रहता था बस, यानी वो सिर्फ आसमान की तरफ देख सकता है, ना दाएं ना बाएं ना सामने ना पीछे, उसे कोई नजर नहीं आता था, फिर यानी वो पॉसिबल ही नहीं था कि वो अपने गर्दन को नीचे ला सके, वो तौक ऐसा होता था कि जो
थोड़ी तक जगह हिट करता था, कुरान उसी को रिप्रेजेंट कर रहा है। इन जअलना फी अनाकिहिम अगलालन फहिया इलल अज़्कान फहुम मुख़्मून, वो उसी के अंदर तकलीफ में, शदीद तकलीफ के आलम में, और ऐसा है कि जैसे उनको हमने बिल्कुल बंद कर दिया, दे आर पैक्ड। वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन, यानी अब इनके लिए हिदायत के रास्तों को कैसे बंद किया गया, जरा गौर करें। पहला लेवल जो है वो ये है कि उनके गले में टॉक पहना दिया गया, और इस तरह से पहना दिया गया है कि ये टॉक थोड़ी तक आ गया है, लिहाजा इन्हें वैसे ही कोई नजर नहीं आ रहा। नंबर टू, वजअलना मिन बैन अयदीहिम सद्दन, सद सद कहते जनाब अली इसको, क्या कहते हैं हम जो दरियाओं के जो आगे बांधे जाते हैं ना, बंद, दरिया के आगे बंद बांध दिया जाता है तो दरिया के पानी को रोक देता है वो, दैट इज कॉल्ड सद। यानी इतना स्ट्रांग होता है कि पानी जैसी चीज जो जरा सा भी दरार भी मिले तो अपना रास्ता बना लेती है, बंद इतना स्ट्रांग होते हैं जो पानी को दरार तक नहीं देते। अब देखिए, इन्हें हर तरह की दीवार के लिए मटेरियल और तरह का इस्तेमाल होगा, जब बंद बनाने के लिए मटेरियल इस्तेमाल होगा तो बिल्कुल अलग तरह से इस्तेमाल होगा। वो इतना स्ट्रांग मटेरियल होगा कि पानी को दरार भी नहीं देगा, वरना पानी निकल जाएगा। वजअलना मिन बैन अयदीहिम, इनके सामने हमने सद लगा दिया। वमिन खल्फिहिम सद्दन, और एक बंद हमने इनके पीछे ही बांध दिया। फअग्शैनाहुम, और इसके बाद हमने एक आखिरी काम यह किया है कि इनकी आंखों को भी बंद कर दिया। जनाब जरा गौर कीजिए कि किस अंदाज से खुदा इनको पैक करने की बात कर रहा है। एक लेवल तो यह कि वैसे ही इनका सर जो उठा हुआ है, वैसे ही इनको कुछ पता नहीं चल रहा कि हमारे आगे क्या है, हमारे पीछे क्या है, हमारे दाएं क्या है, हमारे बाएं क्या, हमारे नीचे क्या, कुछ नहीं पता। उसके बाद अगर कोई 1% गुंजाइश थी कि साहब जनाब अली जो है वो विजन के अंदर इतनी गुंजाइश होती है कि थोड़ा बहुत आगे पीछे देख सकता है, कहा नहीं हमने सद लगा दिया, का इसके बावजूद भी कुछ गुंजाइश हो सकती थी, कहा आंखें बंद कर दी। फहम ला युबसिरून, अब उन्हें कुछ नजर नहीं आता, यानी मर भी जाए तो अली की विलायत इन्हें नजर नहीं आ सकती, इतना कदूरत इनके दिलों में है, इतना नजासत इनके किरदारों में। एनी वे, कुछ रास्ता ही नहीं जनाब अली के ये लोग पहुंच सके। फाग़शैना हूं फहम ला युबसिरून, लिहाजा ये कुछ देख नहीं पाते। बस इन ग्रामी एक मेयार और एक मिस्ताक इसका मौला कायनात की विलायत, लेकिन बहरहाल मुनहसर नहीं है वहां पर बात, ये उमूमी तौर पर इंसान की बात हो रही है। समटाइम्स इंसान खुद अपनी जिंदगी के अंदर ऐसी हरकतें करता है, ऐसे आमाल करता है, उस लेवल तक जाता है कि फिर आखिर में वो नाकाबिले माफी बन जाता है। बदनसीब है वो इंसान जो हक आ जाने के बाद अपनी हठधर्मी पर बाकी है, बदनसीब, याद रखिएगा, क्योंकि सारा का सारा अजाब, ये सारा का सारा गुस्सा, सारा सारा गजब जो परवरदिगार है उनके लिए, लकत हक्कल कौल अला अक्सरहिम, जिनके लिए बात वाज़े हो गई, इंसान को पता चल गया कि अहले बैत अथार क्या चाहते हैं, इंसान को पता चल गया कि वाजिबात क्या है, इंसान को पता चल गया मेरी जिम्मेदारी क्या है हलाल और हराम के मामले में, हिजाब और बेहिजाबी के मामले में, जिंदगी की ऊंच नीच के बारे में इंसान को पता है कि यस दीज आर माई रिस्पॉन्सिबिलिटीज, आई एम सपोज टू डू दिस, आई एम ऑब्लाइज्ड टू डू दिस, मुझे करना ही काम। इसके बाद अगर इंसान जनाब अली, देखिए एक आदमी को पता ही नहीं मुझे शुगर हो गई, इसको इजाजत है मेरे हिसाब से, ठीक है पी ले, नहीं पता बेचारे को कि मुझे शुगर हो गई, लेकिन जब पता चल गया कि शुगर हो गई है और हाई लेवल की शुगर हो गई है, इसको आप कितना मीठा खाने की इजाजत देंगे, या वो खुद अपने आप को कितना मीठा खाने की इजाजत देगा। यहां तो भी शुगर नहीं हुई होती है, लोग शुगर होने के खौफ में अपने आप को शुगर में मुब्तला कर लेते हैं, वो सब कुछ करते हैं जो शुगर का मरीज करता, यहां तो हमने देखा कबला सही ना, अभी शुगर नहीं हुई है यानी मरीज नहीं हुए हैं, मरीज होने से पहले मरीजी की प्रैक्टिस शुरू कर देते हैं, तो बाबा जन्नती बनने से पहले जन्नतियों की प्रैक्टिस शुरू कर दो, इस शौक में कि इंशाल्लाह मुझे जन्नती बनना है, दाढ़ी रख लो इसे कि जन्नत में बगैर दाढ़ी का कोई नहीं होगा। अब देखिए मौलाना साहब, आप कहेंगे मौलाना साहब आपकी तान जो है वो दाढ़ी पर आकर ही टूटती है, आपने जो है वो दाढ़ी पकड़ लिया हमारी,
आप दाढ़ी को नहीं छोड़ रहे हैं। भाई मैंने कहा नहीं छोड़ा, आपने नहीं छोड़ा, आप उसके पीछे पड़े हुए रोजाना। जितना आप अपनी दाढ़ी के पीछे पड़े उतना मैं आपकी दाढ़ी के पीछे नहीं पड़ा। खुदा ना खास्ता जिद की बात नहीं है, मजाक उड़ाने की बात नहीं है। मैं कतन इस बात को पसंद नहीं करता मेंबर बैठ के कोई समझे कि मौलाना साहब हमें सुना रहे, ना ऐसा नहीं है। लेकिन फ्रेंड्स, मैं मेहमान हूं आपका, चंद दिनों तक हमारा रिश्ता है, दोस्ती है, इंशाल्लाह दोस्ती बाकी रहेगी, रिश्ता बाकी रहेगा, लेकिन बहरहाल मुलाकात नहीं रहेगी, चला जाऊंगा फिर। मुझे ये यकीन है कयामत के मैदान में आप सब ने मेरा भी गिरेबान पकड़ना, मौलाना का भी पकड़ना, कि मौलाना हमें तो नहीं पता था, आपको तो पता था हम गलत कर रहे हैं, आपने क्यों नहीं बताया, बार बार क्यों नहीं बताया, एक मरतबा बताकर आपने क्यों छोड़ दिया। आपने बार बार बताया होता शायद हम मान जाते हैं, इन्हें फंसनी हमारी गर्दन है, तो मैं तो अपनी गर्दन छुड़ा रहा हूँ, मौलाना क्यों छुड़ा रहा हूँ। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद, गौर फरमा रहे, कुछ बातें ऐसी हैं जो बार बार होनी चाहिए। यानी अगर वाकई कह लेंगे मौलाना साहब दाढ़ी में दीन, दीन में दाढ़ी है, दाढ़ी में दीन नहीं है, ये बड़ा एक मशहूर जुमला है कि साहब दाढ़ी में दीन में दाढ़ी है, दाढ़ी में दीन नहीं है। मैंने कहा बिल्कुल बजा फरमा रहे, हम भी यही कह रहे हैं कि दीन में दाढ़ी है, हम तो और कुछ नहीं कह रहे कि दीन में दाढ़ी है, तो अगर दीनदार है तो दाढ़ी कहाँ है। खैर, होना चाहिए इंसान, देखिए एक वक्त आता है जब इंसान रियलाइज करता है कि हाँ मेरी जिम्मेदारियां कुछ हैं, और जब इंसान रियलाइज कर ले तो फिर उसको पीछे नहीं हटना चाहिए। जब इंसान को पता चल जाए कि अहले बैत अज़हार की खुशी किस चीज में, एक रिवायत बड़ी सख्त है, आइए उसी रिवायत पर गुफ्तगू खत्म करूं। मैंने रिवायत खुद नहीं पढ़ी कहीं पर, लेकिन इंतहाई बुजुर्ग उलमा से मैंने सुनी है रिवायत, इंतहाई बुजुर्ग उलमा से, लिहाजा इत्मीनान के साथ कि उन्होंने गलत नहीं पढ़ी होगी या कोई रेफरेंस उनके पास होगा। जब मेरे मौला सैयद सज्जाद वाकयात करबला के बाद लौट कर मदीना में आ गए तो अजीब है अंदाज़े मसाइब, अजीब है, और जाहिर सी बात है कि जिस तरह नज़दीक से मेरे मौला सैयद सज्जाद ने करबला को और कूफे और शाम को देखा था, तो जो पूरी ज़िंदगी का अंदाज है मसाइब मसाइब सैयद शहदा पर गिरिया करने का, हत्ता बाकी अइमा में भी नहीं मिलता, हमारे तो खैर बहुत दूर की बात है, बाकी अइमा में भी वो अंदाज नज़र नहीं आता। यानी आप नहीं पढ़ेंगे पांचवें इमाम की ज़िंदगी में या छठे इमाम की ज़िंदगी में कि सारी ज़िंदगी रोते गुजर गई, लेकिन चौथे इमाम के लिए है सारी ज़िंदगी रोते गुजर गई। और अक्सर लोग आते थे मुख्तलिफ अंदाज से दिलासा देने के लिए आते थे। ये एक रिवायत जो मैं पढ़ रहा हूँ बड़ी अजीब रिवायत है, मसाइब भी है, तबलीग भी है, हिदायत भी है। एक शख्स आए मौला इमाम की खिदमत में और कहने लगा कि मौला हम क्या करें कि आपके आंसू थम जाएं, हम क्या करें, कौन सा ऐसा काम करें कि आपका गिरिया रुक जाए, मौला हमसे आपकी हालत देखी नहीं जाती। इमाम से जाते फरमाए नहीं, ऐसा तो नहीं हो सकता, ये हमारे आंसू रुक नहीं सकते, थम नहीं सकते। और जाहिर सी बात है कि कैसे, लेकिन कहा कि तुम ऐसा काम कम से कम मत किया करो कि हमें शाम का दरबार याद आ जाए, ये तो कर सकते हो, अगर हमारे आंसू कम नहीं कर सकते हो तो कम से कम हमारे आंसू ज्यादा मत करो। कहा मौला क्या करें, कहा देखो तीन काम मत किया करो, जब तुम तीन में से कोई एक काम करते हो तो हमें शाम का दरबार याद आ जाता है। कहा मौला कौन से तीन काम, तब इमाम ने फरमाया कि देखो पहला काम ये मत किया करो कि कभी शराब मत पिया करो, जब कोई मोमिन शराब पीता है तो हमें शाम का दरबार याद आ जाता है। इसलिए कि जब हम शाम के दरबार में गए थे तो यजीद ने शराब की महफिल सजा कर रखी थी, किसी मोमिन के हाथ में शराब आ जाए, मेरा इमाम कहता मुझे शाम का दरबार याद आ जाता। और क्या मत किया करो,
इमाम ने कहा देखो दूसरा काम ये मत किया करो, कभी शतरंज मत खेला। जब तुम शतरंज खेलते हो मुझे शाम का दरबार याद आ जाता। शराब के नशे में शतरंज की बसात बिछा कर बैठा हुआ था यजीद, घंटों फातिमा जहरा की बेटियां खड़ी रही, उसको एहसास नहीं था। और तीसरा काम मत किया करो, कभी दाढ़ी मत मुंडा करो। ये पहला शख्स था खलीफतुल मुस्लिमीन कहलाता था और दाढ़ी मुंड के बैठा था। जब कोई मोमिन दाढ़ी मुंडता है मुझे शाम का दरबार याद आ जाता। भजन ग्रामी कोशिश करें मौला की निगाहों में आंसू लाने का सबब न बने। आया और कहने लगा मौला आप कब तक रोते रहेंगे, कब तक क्रिया फरमाते रहेंगे, कब तक आंसू बहाते रहेंगे। इमाम ने कहा भाई तुझे मालूम है, मिनहाल था आने वाला, भाई तुझे मालूम है याकूब का एक बेटा था यूसुफ, और इल्म नबूवत से जानते थे कि यूसुफ जिंदा है। बस निगाहों से ओझल हुए थे यूसुफ, दूर गए थे, जानते थे इल्म नबूवत से कि जिंदा है, मुलाकात होने वाली है, लेकिन फराक यूसुफ में इतना रोए कुरान गवाही दे रहा है कि आंखों का नूर जाता रहा। मैंने अपने 18 यूसुफ के लाशें करबला की जमीन पर देखी, मैं कैसे ना रो, तुम्हारा इमाम कैसे गिरिया ना करे। कहने लगा मौला शहादत तो आपकी मीरास है, शहादत पर अहले बैत अथार फख्र किया करते हैं, आंसू नहीं बहाते हैं, गिरिया नहीं करते। मुझे लगता है कि इमाम ने जो दिल का दर्द छुपा के रखा था वो जाहिर कर दिया, कतुल इंसाफ नहीं किया। शहादत आले मोहम्मद की मीरास है, शहादत पर आले मोहम्मद फख्र करते हैं, लेकिन क्या इस पर भी फख्र करते हैं कि फातिमा जहरा की बेटी है, पैगंबर की नवासिया, बेमख ना हो चादर के शराबी के दरबार में खड़ी हुई हो, तुम्हारा इमाम कदम कदम पर रिदा मांग रहा हो, कोई रिदा देने वाला ना हो, कभी कोई पत्थर बरसाने आता हो, कभी कोई ताजिया ने। हमारे इस खलील तवस्सुल को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। पालने वाले गम मोहम्मद और आले मोहम्मद के सिवा कोई गम हमारी ज़िंदगी में शामिल न फरमा। माबूद हमारे नासों गुरु वाले हज़रत ज़हरा में जगह इनायत फरमा। पालने वाले मोहम्मद और आले मोहम्मद का वास्ता दुनिया में जहाँ भी अहले बैत अतहार के चाहने मानने वाले मौजूद हैं उन सब की जान माल इज़्ज़त और आबरू की हिफाजत फरमा। जो बीमार है बिलखसूस जो मौरिद नज़र है, दिन के लिए बार बार दुआ सेहत की इल्तमास की गई, बीमारी करबला के सदक़े में सेहत कुल्ली इनायत फरमा। पालने वाले मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता जो बेरोज़गार हैं, जो कम रोज़गार हैं, जो रिस्क हराम में मुब्तला हैं, पालने वाले उन सब के रिस्क हलाल तय्यब में कसरत व बरकत व वसअत इनायत फरमा। माबूद मोहम्मद व आले मोहम्मद का वास्ता दुश्मनान ईमान इस्लाम अगर काबिल हिदायत नहीं मेरे माबूद सबको जहन्नम वासिल फरमा। वतन अजीज़ व बिलखसूस सैलाब से जो तबाहकारियाँ हैं, पालने वाले हर मोमिन को, हर साहिब ईमान को, हर परचम तौहीद के पथ वाले को खैर उत्मीनान सुकून के साथ इन परेशानियों से निजात इनायत फरमा। अपनी जिम्मेदारी इस हवाले से बतौर अहसन निभाने की हमें तौफीक इनायत फरमा। कल्ब मुकद्दस इमाम ज़माना को हम सबसे राज़ी और खुशनूद फरमा। हमारे गुनाहगार आँखों को मौला के दीदार से मुनव्वर फरमा। इमाम के सच्चे शियों में, सच्चे मोहब्बत करने वालों में, सच्चे इंतज़ार करने वालों में हम सब का नाम शामिल फरमा। ज़ुल्म ज़ालिमीन के खात्मे के लिए, इंसानियत को अपने उरूज कमाल पर पहुँचाने के लिए अपनी आखिरी हुज्जत इमाम असर व ज़मा के ज़ुहूर में ताजील फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। एक मरतबा सूरह अलहम, तीन मरतबा सूरह इख़लास। तमाम मरहूम मोमिनीन मोमिनात बिलखसूस हाज़िरीन के मरहूमिन, और ख़ास तौर पर मुझे कल कहा गया एक सामने लिस्ट लगी हुई मुख्तलिफ नाम लगे हुए जिन्होंने तारीख़ में, इन्हें पूरी मासूम की तारीख़ में दाम दरम सुखन खिदमत की और बहरहाल कॉन्ट्रीब्यूशन है। तो जो जिंदा हैं उनके मरहूमिन के लिए और जो हो चुके हैं मरहूम उनके खुद के लिए एक मरतबा सूरह अलहम, तीन मरतबा सूरह इख़लास। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमान مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم उनके फर्जंद को आज शहीद कर दिया गया। मिर्ज़ा यूसुफ हुसैन साहब के फर्जंद को भी, बल्कि शायद तीन शहादतों की इत्तला आज कराची में हालिया वाक़ के तमाम शहदा को भी शामिल करते हुए सूरह फातिहा की तिलावत। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اٹھتے اٹھتے ایک مرتبہ صلوات پڑھیں محمد و علی محمد. صلی اللہ علیہ ابا عبداللہ. السلام علیکم ابا عبداللہ. السلام علیکم ابن رسول اللہ. السلام علیکم والا جدک و ابیک. السلام علیکم والا امک و اخیک. السلام علیکم والا امت الماسن من ولدک و بنیک. السلام علیکم والا جمیل مستشدن معک و رحمت اللہ و برکاتہ. السلام علیکم ابا الفضل عباس ابن امیر المؤمنین صاحب اللہ بالقربہ حام الزین بطل القم کفت الکتیبہ قمر بنی ہاشم باب الحواج و رحمت اللہ و برکاتہ. السلام علیکم غریب الغرباء. السلام علیکم الضعفاء والفقراء. السلام علیکم شمس الشموس و انس النفوس. السلام علیکم المطون بعزتوس. السلام علیکم مغسل شیعت و الزوار فی یوم الجزا. السلام علیکم سلطان العرب و رجم. السلام علیکم ابو الحسن علی ابن موسی رضا و رحمۃ اللہ برکاتہ. السلام علیکم صاحب عرصہ و زمان. السلام علیکم خلیفۃ الرحمن. السلام علیکم امام الانس والجان. السلام علیکم امام ظہر الایمان. السلام علیکم شریک القرآن جعلنا من امانک و انصارک و رحمۃ اللہ برکاتہ.